Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Commerce Tutorpedia. In this video, we are going to discuss about monetary policy of RBI, that is Reserve Bank of India. As we all know, the invention and use of money has benefited a lot to all mankind. Money enables the price mechanism to operate, and money also has a dynamic function in a modern economy. Yet, uncontrolled money supply may create several problems. Therefore, an appropriate monetary policy is required to regulate and control money supply. The RBI of India plays a significant role in controlling the quantity of money and credit. But what is monetary policy? Hey guys, this is Jyoti Sharma. And if you find this video helpful, then I would request you all to like, share and subscribe Commerce Tutorpedia. Now let us start with definition and meaning of monetary policy. By definition, it means the monetary policy refers to such policy which regulates the supply of money and credit for maintaining stability in the value of money. तो मॉनेटरी पॉलिसी से क्या हमें समझ आता है? ये एक ऐसी पॉलिसी है जो रेगुलेट करती है किसको? सप्लाई ऑफ मनी एंड क्रेडिट, ठीक है, फॉर मेंटेनिंग स्टेबिलिटी इन द वैल्यू ऑफ मनी, ताकि मनी की जो वैल्यू है वो हमेशा स्टेबल रहे. इन अदर वर्ड्स, द मैनेजमेंट ऑफ एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन. नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स. Expansion and contraction of quantity of money in circulation by the government or central bank of the country for attaining any specific objective, such as, now what could be the objective? Whether it is a price stability, exchange rate stability, full employment or economic development is termed as monetary policy. So जब हम मैनेज करते हैं, जब हमने, यहाँ पे किसकी बात हो रही, आरबीआई की बात हो रही या फिर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और एनी अदर कंट्री, व्हेन इट मैनेज द एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन, किसका? क्वांटिटी ऑफ मनी सप्लाई जो कि कंट्री के अंदर फ्लो कर रही है ना, और किस लिए? फॉर अटेनिंग एनी स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव. वो ऑब्जेक्टिव क्या क्या हो सकते हैं? प्राइस स्टेबिलिटी, एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी, फुल एम्प्लॉयमेंट एक्सेट्रा इज टर्म्ड एज मॉनेटरी पॉलिसी. नाउ फॉर इट्स मीनिंग, इट कैन बी एक्सप्लेन्ड आइदर इन ब्रॉड सेंस एंड नैरो सेंस. इन द ब्रॉड सेंस, द मॉनेटरी पॉलिसी इंप्लाइज द मॉनेटरी सिस्टम अलॉन्ग विद द स्टेप्स टेकन टू मैनेज द मनी एंड क्रेडिट सप्लाई एंड टू रेगुलेट द कंट्रोल ऑफ इंटरेस्ट रेट्स. इट ऑल्सो इंक्लूड्स नॉन मॉनिटरी स्टेप्स. अब ब्रॉड सेंस में इसने क्या कहा है कि ये इंप्लाई करता है एक ऐसा मॉनिटरी सिस्टम जिसमें अलॉन्ग विथ, जिसमें जो स्टेप्स लिए जाते हैं टू मैनेज द मनी एंड क्रेडिट सप्लाई एंड टू रेगुलेट द कंट्रोल. तो इसका मतलब क्या है? यहाँ पे केवल मॉनिटरी सिस्टम से बात नहीं हो रही, इसमें स्टेप्स की भी बात कर रहे हैं इन द ब्रॉड सेंस. In the narrow sense, the monetary policy refers to only the steps taken by the government and the banking authority to manage the money and credit systems, as well as control and regulation of interest rates. Now let us see what are the general objective of a monetary policy of any country. So these are price stability, right? By the price stability, it means to check excessive increase or decrease in general price level. Okay, so by price stability, what we mean is to check excessive increase or decrease in general price. Second is neutrality of money. Okay, now to facilitate the smooth functioning of economy, it is very important. Okay, so what does the neutrality of money mean? It does not mean that the money supply should always remain constant under all circumstances. Okay, it means that
it allows to change the neutralize fundamental changes taking place in economic structure of the country. Okay, now third one is the exchange stability. What does it mean? It means, as we all know, the monetary policy or a country is influenced by various forces on the exchange rates, right? Once there is an exchange rate fluctuations, it will be difficult for the government to protect the economy. The exchange stability to avoid speculations in exchange rates. Frequent fluctuations in the exchange rate will be discouraged foreign investment, right? And fluctuations in exchange rate will have an impact on domestic prices also. जैसे कि हम जानते हैं कि अगर exchange rate ऊपर और नीचे होता रहा, लगातार fluctuate हो रहा है, तो कोई भी जो बाहर का investor है, वो India में या फिर किसी भी country में invest करने से बचेगा, क्योंकि उसको पता है कि भाई अगर मैं आज किसी चीज को 100 रुपए में खरीद रहा हूँ यहाँ से, तो हो सकता है मुझे इसके अगले ही पल इसके 120 रुपए देने पड़े, तो इतना रिस्क कौन लेगा, राइट? नाउ द नेक्स्ट वन इज फुल एम्प्लॉय. इसी कंडीशन को बचाने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी यूज की जाती है. नाउ अनदर वन इज फुल एम्प्लॉयमेंट. नाउ बाय द फुल एम्प्लॉयमेंट इट मीन्स दैट ऑल द रिसोर्सेज आर फुली यूटिलाइज्ड. एट फुलेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज द इकोनॉमी इज बाउंड टू रीच द पीक ऑफ प्रॉस्पेरिटी और development. And the last one is economic growth. Achieving a high rate of economic growth has emerged as the main objective of monetary policy. By economic growth, we means that increase in the real income, right? By economic growth, we means increase in the general income of the country over a period of time. Now let us talk about monetary policy in India. If you will go to the official page of RBI, they are having this slogan over there. Monetary policy, the primary objective of monetary policy is to maintain the price stability while keeping in mind the objective of growth. Now this has been written in the preamble of RBI Act 1934. Now let us see what is the monetary policy in India. Now RBI is the central bank of our country. The formulation of monetary policy is done by RBI. The following are the objectives of monetary policy in India. इंडिया के अगर पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो उसकी मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या है मॉनेटरी पॉलिसी के. द फर्स्ट वन इज टू एनकरेज सेविंग्स एंड कलेक्ट पोटेंशियल सेविंग्स. सेकेंड, अगर आपने कलेक्ट कर ली है तो क्या करोगे, हाउ टू मोबिलाइज सेविंग फॉर कैपिटल फॉर्मेशन एंड डेवलपमेंट. थर्ड वन इज when you are mobilizing saving, you are encouraging investment also. To control inflationary pressures, जैसे कि आज की current situation में हम देख सकते हैं, RBI बहुत अच्छे से inflation के जो pressure को है control करने की कोशिश कर रहा है by the use of monetary policy. अब वो कैसे use कर रहा है, मैं आपको इसको आगे video में समझाऊंगी. To maintain relative price structure and general price stability to encourage economic growth. Now what are the instruments of monetary policy? Now this particular page is very important for you guys. इसी के अंदर ही main जो आपके पास monetary policy है, इसका main जो importance है वो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से. Now the central bank of a country formulates and implements the monetary policy of a country. The objective of monetary policy are attained through its tools or we can say that instruments. Now for this it has been divided into two parts. Some are the quantitative techniques and other is the qualitative techniques. Okay, the tools or instruments of monetary policy are broadly classified into two categories. Now for the general or quantitative techniques, the total supply of credit is regulated by these methods of credit control in the economy. These techniques either increase or decrease the credit. Okay, now this is very important that these instruments either increase or decrease the credit. All right.
Thus, it is also known as expansion of credit and contraction of credit. So the first one under it is bank rate. पहले इसको समझ लेते हैं कि bank rate होता क्या है. सबसे पहले ये चीज समझिए, ऐसा rate जिसके ऊपर commercial banks, मैं किसकी बात कर रही हूँ, commercial banks जो होते हैं वो borrow करते हैं from central bank is known as bank rate. आप example ले सकते हैं, जब एक बच्चा अपने पिताजी से पैसे लेता है तो उस रेट को हम क्या बोलते हैं, बैंक रेट बोलते हैं, है ना. इसको और भी क्या बोल सकते हैं, डिस्काउंटेड रेट भी बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है. तो जब भी बैंक रेट चेंज होता है बाय सेंट्रल बैंक, कमर्शियल बैंक्स को भी क्या करना पड़ता है, चेंज करना पड़ता है उसे, ठीक है. और इसी से की कॉस्ट ऑफ बोरोइंग भी इफेक्ट होती है. अगर सपोज करिए कि बैंक रेट को इंक्रीज कर दिया जाएगा, मैंने क्या बोला, बैंक रेट को इंक्रीज कर दिया जाएगा. मैंने आपको क्या बोला था, बैंक रेट इज द रेट एट विच कमर्शियल बैंक बोरोस फ्रॉम आरबीआई. अगर वो बोरोइंग चार्ज ही ज्यादा महंगा हो जाएगा तो बैंक को भी अपना क्या करना पड़ेगा, जो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग है वो महंगी करनी पड़ेगी. अगर उनको किसी को भी लोन देने हैं तो वो उस प्राइस को इंक्रीज कर देंगे ऑटोमेटिक, क्योंकि यहाँ से जो उनको बैंक आरबीआई से जो पेमेंट करनी पड़ रही है उसके अंदर जो उनको लॉस हो रहा है या एक्स्ट्रा चार्ज लग रहे हैं, वो कहीं से तो उसको कंप्लीट करेंगे, राइट. तो ऐसा करके बैंक क्या करता है, बाय इंक्रीजिंग द बैंक रेट आरबीआई क्या करता है, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कर लेता है क्रेडिट को, वो मनी सप्लाई को क्या करते हैं, कम कर देते हैं. और अगर मनी सप्लाई इकोनॉमी में कम हो जाती है तो क्या होता है, इन्फ्लेशनरी प्रेशर अपने आप ही नीचे आ जाता है. वेयर एज अगर डिप्रेशन में है कंट्री, देयर आर नॉट मच सप्लाई ऑफ मनी, देन व्हाट आरबीआई यूज टू डू इज दे डिक्रीज द बैंक रेट. अगर आपको कोई चीज सस्ते में मिल रही है, आपके पास ज्यादा पैसा बचेगा, ज्यादा पैसा बचेगा तो आप ज्यादा लोन दे सकते हो, ज्यादा लोन दोगे तो ज्यादा सेविंग होगी, ज्यादा इन्वेस्टमेंट होगा. तो इस तरीके से सब कुछ इंटर रिलेटेड होता है. नाउ द सेकेंड वन इज ओपन मार्केट ऑपरेशंस. बाय ओपन मार्केट ऑपरेशंस वी मीन दैट दोज ऑपरेशंस अंडर विच गवर्नमेंट सिक्योरिटीज आर बॉट एंड सोल्ड बाय आरबीआई इज नोन एज ओपन मार्केट ऑपरेशंस. मैंने किस चीज का नाम लिया, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का. आप एक छोटा सा दिमाग लगाइएगा कि अगर आप कोई भी चीज परचेज करने जाते हैं तो आप पैसे दे के आते हैं, वेयर एज अगर आप अपनी तरफ से सेल करेंगे तो आपके पास पैसा आएगा. तो गवर्नमेंट क्या करती है, जब उनको मार्केट से पैसा निकालना होता है, व्हाट दे यूज टू डू इज वो अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल कर देती है. लोग उसको परचेज करके अपना जो एक्स्ट्रा या सरप्लस कैश होता है वो अपने पास वो आरबीआई को दे देते हैं, राइट. तो इससे क्या होता है कि जो मनी सप्लाई जो होती है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है, कम हो जाती है. तो ये भी चेक करने के लिए, अगर आप सेल कर रहे हो, मैं यहाँ पे बोल सकती हूँ, तो कॉन्ट्रैक्ट होता है क्रेडिट, वेयर एज बाय परचेज आरबीआई परचेज भी तो कर सकती है. अगर वो कोई चीज परचेज करती है तो आरबीआई से पैसा रिलीज होता है, तो इस केस में आपके पास एक्सपेंशन ऑफ क्रेडिट हो जाता है. नाउ द नेक्स्ट वन इज CRR, कैश रिजर्व रेशियो, ठीक है. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. एज एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ क्रेडिट कंट्रोल ऑफ मॉनिटरी सिस्टम द कैश रिजर्व रेशियो कैन बी चेंज फ्रॉम टाइम टू टाइम एंड कमर्शियल बैंक्स हैव टू कीप अ पार्ट ऑफ देयर टाइम एंड डिमांड डिपॉजिट विद द सेंट्रल बैंक ऑन विच कमर्शियल बैंक गेट इंटरेस्ट. अब कहने का मतलब क्या है कि बैंक्स को कुछ टाइम डिपॉजिट और डिमांड डिपॉजिट बैंक आरबीआई के पास एज अ रिजर्व रखना होता है या फिर उनको अपने पास रखना होता है जिसपे उनको इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है. अगर आप यही मान लीजिए कि सेंट्रल बैंक क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है इसके थ्रू भी क्रेडिट को, कैसे, अगर आप देखेंगे कि अगर इसकी रेट बढ़ जाएगी, कैश रिजर्व रेशो की रेट बढ़ जाएगी, रेट बढ़ा दी जाएगी, तो आपका जो लोन है, जो भी बोरोइंग्स है, वो महंगी हो जाएंगी बैंक से. अगर महंगी हो जाएंगी तो लोग कम लेंगे, कम लेंगे तो सप्लाई ऑफ मनी कैन बी कंट्रोल्ड, राइट. ठीक है, अब आ जाते हैं स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो. इसी तरीके जैसे मैंने बोला कि रिजर्व्स उनको रखना पड़ता है, इसी तरीके से एक लिक्विडिटी भी होती है आपके पास, ठीक है. कमर्शियल बैंक्स हैव टू कीप देयर पार्ट ऑफ देयर टोटल डिपॉजिट्स इन लिक्विड फॉर्म ऑल्सो.
द लिक्विडिटी इज केप्ट इन कैश एंड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज. लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है, उनको कैश एंड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के रूप में भी अपने पास कोई चीज रखनी होती है. ठीक है, तो दिस इंस्ट्रूमेंट ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी ऑल्सो अफेक्ट द क्रेडिट क्रिएशन कैपेसिटी ऑफ कमर्शियल बैंक. अगर SLR को रेज कर दिया जाएगा तो बैंक को क्या करना पड़ेगा, दे हैव टू कीप मोर ऑफ देयर टोटल डिपॉजिट्स इन लिक्विड फॉर्म. ठीक है, उनको अपना पास ज्यादा रखना पड़ेगा, तो वो फिर अब क्या करेंगे, वो लोन कम देंगे फिर, राइट. इसी तरीके से आप क्या करते हो, इट अडॉप्ट्स डियर मनी पॉलिसी एंड चीप मनी पॉलिसी. आई होप दिस इज क्लियर. अब आ जाते हैं क्वालिटेटिव और सेलेक्टिव कंट्रोल या इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर. सबसे पहला है उसमें हमारे पास राशनिंग ऑफ क्रेडिट. दिस मेथड ऑफ क्रेडिट कंट्रोल फिक्सेस द लिमिट ऑफ क्रेडिट क्वांटम. इससे क्या होता है, फिक्स कर देते हैं कि कितना क्रेडिट आप दे सकते हो. ठीक है, इससे ये होता है आपके पास. अंडर दिस मेथड ईच बैंक डिटरमाइंस द लिमिट ऑफ लोन्स एंड एडवांसेस एंड स्पेशल लोन्स एंड एडवांसेस मेड बाय द बैंक्स टू वेरियस सेक्टर्स ऑफ द इकोनॉमी. समझ में आ गया. अगला है चेंजेस इन द मार्जिन रिक्वायरमेंट अगेंस्ट सिक्योरिटी. ठीक है, अब ये भी वैसे तो बहुत ऑटोमेटिक आपके क्लियर हो जाता है, बट फिर भी बताती हूँ कि मार्जिन जो होता है वो ऐसा डिफरेंस होता है. मार्जिन क्या होता है, इज द डिफरेंस बिटवीन, आप बोल सकते हो अमाउंट ऑफ बोरोइंग, अमाउंट ऑफ बोरोइंग एंड द प्राइस ऑफ सिक्योरिटी, राइट, प्राइस ऑफ सिक्योरिटी. तो मार्जिन जो होता है, ठीक है, दिस सेलेक्टिव क्रेडिट मेथड जो होता है वो कंट्रोल करता है द यूज ऑफ क्रेडिट बाय फॉर स्पेक्यूलेटिव पर्पसेस. ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि वो चेंज ज्यादा कर सकता है, कम भी कर सकता है उस चीज को. रेगुलेशन ऑफ कंज्यूमर क्रेडिट, इससे क्या होता है, अंडर दिस मेजर ऑफ क्रेडिट कंट्रोल रेस्ट्रिक्शंस आर इम्पोज्ड ऑन द परचेज ऑफ कंज्यूमर गुड्स. यहाँ पे क्या होता है, रेस्ट्रिक्शंस आर इम्पोज्ड ऑन परचेज ऑफ कंज्यूमर गुड्स और द टाइम फॉर द पेमेंट इज फिक्स्ड एंड द इंस्टॉलमेंट्स आर रिड्यूस्ड. अदर नेक्स्ट इज द डायरेक्ट एक्शन. नाउ डायरेक्ट एक्शन क्या होता है कि पहले इस मेथड के अंदर वो रिफ्यूज कर देता है कि भाई मैं नहीं, आरबीआई रिफ्यूज कर देते हैं कि भाई मैं इसको डिस्काउंट नहीं करूंगा किसी बिल्स को, या फिर वो पेनल्टी चार्ज करते हैं किस पे, अगर वो बैंक्स को कुछ गलत करते हुए पकड़ लेते हैं, या फिर उन्होंने जो लिमिट तय कर रखी है या कोई भी चीज है उस पर अगर बैंक जो है, कमर्शियल बैंक्स आर नॉट फॉलोइंग द रूल्स. नेक्स्ट वन इज मॉरल सुएशन. ठीक है, मैनी टाइम्स सेंट्रल बैंक कैन यूज प्रेशर इनडायरेक्ट बाय वर्किंग ऑफ कमर्शियल बैंक इन प्लेस ऑफ डायरेक्ट एक्शन. मतलब डायरेक्ट एक्शन की जगह ये भी यूज कर सकते हैं. ठीक है, उनको समझाते हैं कि कोऑपरेट करके चले सारी जो पॉलिसीज है उसके हिसाब से. अब आप देख सकते हैं कि आज के दिन, आज जैसे कि आप जानते हैं हमारे पास है 6th of August. इस दिन आपके पास जो करंट रेपो रेट है वो है 5.40. स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट जो है वो है 5.15%. MSR है आपके पास, मार्जिन स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट 5.65%. बैंक रेट जो मैंने सबसे पहले बताई थी आपको 5.65%. रिवर्स रेपो रेट वो है 3.35%. CRR that is the cash reserve ratio 4.50% and SLR that is the liquidity जो रखनी होती है उनको वो है 18%. ठीक है, ये आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हैं. Now let us talk about the monetary policy statement 2022-23 जो कि कल ही आप देख सकते हैं अगस्त 3-5 के बीच में जो रिलीज की गई है. ठीक है, अब देख लेते हो, ऑन द बेसिस ऑफ असेसमेंट ऑफ करंट एंड इवॉल्विंग मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन आज हुई थी मीटिंग. मतलब 5 अगस्त की बात है ये, कि 5 अगस्त को ये रिलीज हुआ है, कल की ही बात है. अब इसमें हुआ क्या, द इंक्रीज द पॉलिसी रेपो रेट को इंक्रीज कर दिया गया है बाय 50 points टू 5.40. अब इसका मीनिंग मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर रेपो रेट को इंक्रीज कर दिया गया है, रेपो रेट को इंक्रीज कर दिया गया है
तो इससे क्या फर्क पड़ा? इससे ये फर्क पड़ा है कि जो अब बोरोइंग्स होंगी या फिर लोन्स होगा वो अब लोगों को महंगा पड़ेगा, ठीक है। अब क्योंकि रेपो रेट बढ़ा दी गई है तो अब लोगों को अगर वो कोई लोन लेते हैं तो उस पर ज्यादा पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। अब कोई भी अब जो एग्जिस्टिंग है उनको तो ये चीज झेलनी पड़ेगी, लेकिन अब जो और लोग हैं जो ये चीज प्लान कर रहे होंगे अब वो थोड़े दिन के लिए रुक जाएंगे, अब वो अपनी सेविंग अपने पास रखेंगे जिससे मनी सप्लाई इन द इकोनॉमी थोड़ा कंट्रोल होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा, ठीक है, जिससे इन्फ्लेशन जो आज का करंट टॉपिक है वो डिक्रीज होगा या फिर चेक किया जा सकता है, उसको थोड़ा बहुत स्टेबल किया जा सकता है। तो आपको समझ में आ गया रेपो रेट इंक्रीज करने से क्या हुआ होगा। आगे स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी रेट्स जो है 5.15 के ऊपर ही है, एमएसएफ दैट इज मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट, बैंक रेट 5.65% पे ही है, ठीक है। जो एमपीसी जो अब की बार जो ये एमपीसी मीन्स मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने ये ध्यान में रखा है जो भी चीज़ करी है ताकि वो क्या कर सके, इंश्योर कर सके कि इन्फ्लेशन जो है वो टारगेट पे ही रहे, उस आगे नहीं जाने दिया जाए उसको, और साथ साथ में इकोनॉमिक ग्रोथ भी होती रहे। दीज डिसीजंस आर इन कॉन्सोनेंस विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ अचीविंग मीडियम टर्म टारगेट, जो टारगेट है सीपीआई इन्फ्लेशन का 4% का विद इन अ बैंड ऑफ 6, मतलब ज्यादा ज्यादा ये दो ऊपर या दो नीचे हो सकता है। ये असेसमेंट है कि ग्लोबल इकोनॉमी के अंदर सिंस ये इसमें मैं बताना चाहूंगी कि इसमें क्या चीज इंपॉर्टेंट है कि ये बता रहा है कि जो फाइनेंशियल एनवायरमेंट है वो डेट्यूरेट होता जा रहा है, किसके कारण, मॉनेटरी पॉलिसी टाइटनिंग के कारण भी अक्रॉस द वर्ल्ड एंड जो वॉर हो रहा है यूरोप के अंदर, तो इससे रिसेशन जो है उसकी ग्रिप में आती जा रही है सारी इकोनॉमीज, ठीक है। अब इसीलिए ग्लोबल फाइनेंशियल मार्केट में एक्सपीरियंस किया जा रहा है सर्जेस ऑफ वॉलेटिलिटी एंड लार्ज सेलिंग ऑफ, ठीक है। सबसे पहली चीज तो यही है। अगर हम डोमेस्टिक इकोनॉमी में बात करें तो हमारी जो इकोनॉमी है रिमेन्स रेजिलियंट, मतलब वो अभी तक टिक पा रही है, अच्छे खासे अच्छे पोजीशन पे है। यहाँ बोला जा रहा है कि जो साउथ वेस्ट मॉनसून है वो 6% है अबव द एवरेज, खरीफ सोइंग इज पिकिंग अप, मतलब जो खरीफ की जो सोइंग है वो पिकिंग अप, हाई फ्रीक्वेंसी इंडिकेटर्स ऑफ मतलब इंडस्ट्रियल और सर्विस सेक्टर भी बहुत अच्छा काम कर रहा है, अर्बन डिमांड इज स्ट्रेंथनिंग, मतलब जो डिमांड है वो बहुत ऊपर जा रही है। एक्चुअली इन्फ्लेशन होता क्या है, व्हेन डिमांड इज मोर देन द सप्लाई, ठीक है। तो डिमांड अगर अच्छी जा रही है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, राइट। अगर आप देखेंगे मार्केट, मतलब एक्सपोर्ट्स जो है वो भी रिकॉर्ड ग्रोथ के ऊपर है, 24.5% ड्यूरिंग अप्रैल जून 2022। उसके साथ ही वो बोल रहा है कि स्ट्रेंथ, एक डोमेस्टिक डिमांड स्ट्रेंथन होते हुए नजर आ रही है। तो यहां तक अभी हमने पढ़ा। इसके आगे ये बोल रहा है कि तो सीपीआई इन्फ्लेशन है वो 7% के ऊपर है, और 7.8% था वो अप्रैल के अंदर, जबकि अब वो 7% के ऊपर है, ठीक है। और ये बोल रहा है ओवरऑल सिस्टम लिक्विडिटी कंटिन्यूज इन सरप्लस, की अभी तक लिक्विडिटी सरप्लस में ही है। M3 मनी सप्लाई, इसके लिए ऊपर मैं वीडियो जरूर लेके आऊंगी कि कितने तरीके की मनी होती है मनी सप्लाई में, वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, ठीक है। तो और ये है इंडियाज फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व प्लेस्ड एट, ये बड़े हैं थोड़े, 553.9 बिलियंस। आगे आ जाते हैं, अगर आप आउटलुक देखोगे यहाँ पे आपके पास सीपीआई इन्फ्लेशन के लिए इन्होंने दे रखा है कि सीपीआई इन्फ्लेशन फॉर फर्स्ट क्वार्टर 23-24 इज प्रोजेक्टेड एट 5%, इन्होंने 5% के ऊपर उसको किया है क्वार्टर फोर। अगर 22-23 का देखोगे सेकेंड क्वार्टर में 7 है, थर्ड क्वार्टर में 6.4 है, फोर्थ क्वार्टर में 5.8 है। दैट मीन्स कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है वो एक लिमिट में ही बना हुआ है, हमने अभी तक डिक्रीजिंग ही होते हुए देखा है उसको, ज्यादा इंक्रीज में नहीं दिख रहा है वो। यहाँ जरूर वो थोड़ा सा इंक्रीमेंट में आया था बट अब वो कंट्रोल्ड में है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको दे रखा है जीडीपी ग्रोथ के बारे में बताया हुआ है कि उन्होंने बोला है आरबीआई
शशिकांत दास ने, गवर्नर है वो वहाँ के, द रियल जीडीपी ग्रोथ प्रोजेक्टेड टू रिटेन एट 7.2%, ठीक है, और 23-24 के लिए प्रोजेक्टेड की गई है 6.7%, और इसका आप चार्ट देख सकते हैं। ये एकदम ऑफिशियल वेबसाइट से उठाए हुए डेटाज हैं, ठीक है। सो दैट इज इट फॉर टुडे गाइस, आई होप दिस वीडियो इज वेरी इंफॉर्मेटिव एंड विल बी हेल्पफुल टू यू गाइस, एंड इफ यू फाइंड दिस वीडियो हेल्पफुल देन डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कॉमर्स ट्यूटोपीडिया। थैंक यू।